नदी किनारे एक जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था। उसी नदी में एक विशाल मगरमच्छ भी रहता था। धीरे धीरे बंदर और मगरमच्छ की गहरी दोस्ती हो गई। अब बंदर रोज मगरमच्छ को जामुन तोड़कर खिलाता। एक दिन मगरमच्छ जामुन लेकर अपनी पत्नी के पास गया और बोला, ये मेरे दोस्त ने दिए हैं, देखो कितने मीठे हैं। बंदर मेरा बहुत अच्छा दोस्त बन गया, वो मुझे रोज ऐसे ही जामुन खिलाता है। पत्नी ने जामुन चखे, उसे भी बहुत मीठे लगे और बोली, अगर जामुन इतने मीठे हैं तो जो आपका दोस्त बंदर इन जामुन को खाता है तो उसका कलेजा कितना मीठा होगा। मुझे नहीं पता, मुझे कैसे भी करके इस बंदर का कलेजा चाहिए। अगले दिन मगरमच्छ बंदर के पास गया और बोला, बंदर भाई, तेरी भाभी तुझे बहुत याद कर रही है। कल रात मैंने तेरी मेरी दोस्ती का जिक्र किया, वो बोल रही है कि अगर इतना अच्छा दोस्त है तो मुझे भी मिलाओ। एक काम कर, आज तू मेरे साथ चल, आज की पार्टी वहीं करेंगे। बंदर बेचारा भरोसा करके तुरंत छलांग लगाकर मगरमच्छ की पीठ पर आ गया और बोला, चलो आज का खाना भाभी के हाथ का ही खाएंगे। अब बीच समुद्र मगरमच्छ ने अपनी सच्चाई उगल दी और बोला, बंदर भाई, बात असल ये है कि तेरी भाभी तेरा कलेजा खाना चाहती है, इसीलिए मैं तेरे को लेकर जा रहा हूं। बंदर डर गया लेकिन घबराया नहीं। वो हंसकर बोला, भाई बस इतनी सी बात, अगर यही बात थी तो पहले बोलता ना, मैं तो कलेजा पेड़ पे ही छोड़ आया। अब तेरे जैसा नीडर दोस्त है तो कलेजा किसको चाहिए, चलो वापस कलेजा लेकर आते हैं, पहले ही बोल देता यार। अब मगरमच्छ भी बंदर की बात में आकर वापस घूम गया और जैसे नदी किनारे पेड़ के पास गया, बंदर तुरंत छलांग लगाकर पेड़ पर चढ़ गया और बोला, जा रे धोखेबाज, मैंने तेरे को दोस्त माना, तेरे पे भरोसा किया और तू इतना बड़ा धोखेबाज निकला। मगरमच्छ शर्मिंदा होकर वहां से चला गया कि आजकल दुनिया में कदम कदम पर धोखा है। अगर संभल कर चलना नहीं सीखा तो कभी न कभी किसी न किसी धोखे के शिकार हो जाओगे। नदी किनारे एक जामुन के पेड़